ओ ये लंगूर भी अपने साथ ट्रेन में चलेगा क्या? अरे अगर आपके जैसे बंदर जा सकते हैं तो ये लंगूर बंदर नहीं जा सकते? देख बकवास मत कर, मेरे को ये बता इन पहाड़ों के बीच में इस ट्रेन का क्या काम है? अरे भैया ये शिमला की स्पेशल टॉय ट्रेन है। ये पहाड़ों के बीच में से निकल के जाती है। पहाड़ों के बीच में से? अगर ये ट्रेन पहाड़ों में गिर गई फिर? अरे नहीं ऐसा कुछ नहीं होता, बल्कि मजा और आता है। चलो चलो इसमें घूमने चलते हैं। ओए हाँ चल चलते हैं। लेकिन इसमें इंजन तो है ही नहीं, फिर ये बिना इंजन की चलेगी कैसे? अरे ये ट्रेन तो अब तभी चलेगी जब ये लोग नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबाएंगे।